अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों। मैं उम्मीद करदा कि तुसीं सारे ठीक ठाक होवोगे और मेरी दुआ है कि तुसीं सारे जिथे भी हाँ ठीक ठाक ही रहो। अज एक नुस्खा लैके आया मैं, बिल्कुल छोटा जिहा वा, आसान जिहा नुस्खा वा। वो नुस्खे में सिर्फ दो चीज़ां वा। नुस्खा जिहड़ा है वा वो गले की खराश वास्ते है, खांसी वास्ते है, और अजकल मौसम भी गले खराश खांसी वगैरह का ही है। छोटे वड्डियां नूं गले खांसी यदा मसला हर एक में हो रहा वा। तो ये वास्ते एक छोटा जिहा नुस्खा लैके आया मैं। तो ये जिहड़ा नुस्खा वा ना, बड़े कमाल का नुस्खा है। तुसीं ये इस्तेमाल करोगे, मतलब जिन्ना भी पुराना गले का मसला, खांसी है, ये थोड़ा 2-4 दिन के इस्तेमाल के ये मसला थोड़ा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। गले की खराश खत्म, खांसी थोड़ी खत्म, नाल थोड़ा जिहा परहेज कर लियो। नुस्खा दस्सण तो पहले जिहड़े मेरे दोस्तों ने चैनल सबसक्राइब नहीं किया, वो मेरे चैनल नूं सबसक्राइब कर लैण, लाइक करो, शेयर करो। ये नाल मेरी हौसला अफजाई होएगी और मैं थोड़े दोस्तों वास्ते बड़ी अच्छी वीडियो लैके आया करांगा। हुण तुसीं नुस्खे विच जो चीज़ां मैं दो दसियां वो तुसीं सुन लो, उन्हां दे नाम लिख लो। नंबर 1 ते इलायची, नंबर 2 ते दालचीनी। ये दोनों चीज़ां घरों भी लभ जाणगियां, ना होईयां फिर बाज़ारों लै लिओ। छोटी इलायची जिहड़ी है, इलायचियां दो किस्म दियां, एक बड़ी है, एक छोटी इलायची। छोटी इलायची आपां नूं चाहीदी है, वो 2-4 पीस लै लेने हैं। 2-4 पीस दालचीनी दी लै लिओ। ये दोनों चीज़ां 1 कप पानी दे विच पा के इन्हां नूं उबाल लिओ। जदों ये उबल गईयां, तुहाडा नुस्खा तैयार। फिर तुसीं ये सुबह शाम गरारे करने हैं। परहेज सुन लो, तुसीं खट्टी ठंडी चीज़ का परहेज करना। ये नहीं कि इधरों गरारे कर ले तो इधरों खट्टे माल्टे खा ले, लस्सी पी ली, दही पी ली। तलियां हुई चीज़ों तो परहेज करना, फिर आराम आना वा। बिल्कुल छोटा जिहा नुस्खा है। तो ठीक है, फिर इजाज़त दिओ। ओके फिर।